हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आशा और उम्मीद करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, मेरा कोई भी व्यूअर्स रहे, किसी भी कंट्री का रहे, यदि वो विदेश जाने का एक ड्रीम बनाया है तो मैं आशा और उम्मीद करता हूं कि उसको अच्छी से अच्छी कंपनी और अच्छी से अच्छी सैलरी और अच्छी से अच्छी सर्विस उसको 100 to 100% मिलेगा। आज दोस्तों मैं बताऊंगा कतर में कौन कौन सी वैकेंसियां जो आई हैं। दुनिया तमाम जितने भी एजेंट हैं सबके पास ये वैकेंसियां आई हुई हैं। यदि आप नजदीकी किसी भी एजेंट के थ्रू से मदद लेकर आसानी तरीके से जा सकते हैं दोहा कतर कंट्री में। आज दोस्तों मैं बताऊंगा इस कंपनी में कौन कौन सी जॉब है, कंपनी मतलब सैलरी कितना दे रहा है, वैकेंसी कितनी आई है और कंपनी इससे क्या क्या चीजें प्रोवाइड आपको देगी यदि आप भी दोहा कतर या चाहे कतर कंट्री में जाकर पैसा कमाना चाहते हैं। तो दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं देश विदेश गल्फ कंट्री के बारे में अच्छी से अच्छी इंफॉर्मेशन देने की कोशिश करता हूं। पहला जो जॉब है इसमें इलेक्ट्रिशियन की जॉब आई है, जिसमें 300 आदमी की जरूरत है। 300 आदमी इसमें जा सकते हैं, जिनमें सैलरिया दोस्तों 1050 रुपये है, जो दोहा कतर कंट्री का पैसा है। ठीक है, फिर आ गया प्लम्बर, जिनमें 300 लोग इस कंपनी में जा सकते हैं। कंपनी का डेटा, कंपनी का बाय टू डेटा, कंपनी का क्या क्या चीजें प्रोसेसर है, कौन कौन सी जॉब है, कितनी सैलरी, आपको जो मेरी पास लिस्ट आती है दुनिया के हर एजेंट के पास आती होगी। यदि आप ये पता करना है तो मैं थर्मल बॉक्स पे लगा देता हूं पूरा बाय टू डेटा, आप चेक कर सकते हैं। कंपनी सही लगे तो कंपनी में अप्लाई करके अपने कंट्री से पुनः दोहा कतर कंट्री में जाकर पैसा कमा सकते हैं। अब इसमें आ गया पाइप फिटर, जिनमें 300 आदमी की जरूरत है और सैलरी की बात करें तो 1050 रुपये है, जो दोहा कतर कंट्री का पैसा है। फिर आ गया इसमें मेसन, जिनको 250 आदमी की वैकेंसियां हैं। इसमें सैलरी की बात करें 1050 रुपये है, जो सैलरी है। ठीक है दोस्तों, फिर आ गया हाईवी ड्राइवर, जिनको दोस्तों 75 आदमी की जरूरत है। अगर सैलरी की बात करें तो 170 मतलब 1700 रुपये, जो दोहा कतर कंट्री का पैसा है वो है। ठीक है, अब इसमें आ जाए कौन कौन चीजें मतलब कंपनी क्या क्या चीजें आपको प्रोवाइड कर रही है, इसके बारे में आज आपको हम बता दें थोड़ा। जैसे सिन्नार और ए सिनार दोनों पासपोर्ट इसमें मान्य है। रिटर्न इल्फ फरेज, यदि गल्फ कंट्री से रिटर्न हो या चाहे पहली बार विदेश जाते हो, वो भी इस कंपनी में मान्य है। 8 घंटे ड्यूटी आपको करना पड़ेगा, जिसमें रहना, खाना और बीमा इंश्योरेंस कंपनी द्वारा आपको दिया जाएगा। इसमें 2 साल का कॉन्ट्रैक्ट है, जो आप कभी भी जाएंगे तो 2 साल का आपका एग्रीमेंट होगा इस कंपनी में जाने के। मतलब कंपनी का पूरे बाय टू डेटा हम थर्मल बॉक्स पे लगा देते हैं, आप चेक करिए। कंपनी बड़े रहेगा तो इंटरनेट पर शो करेगा, कोई वेबसाइट पर शो करेगा। कंपनी छोटी रहेगी, किसी से पूछ लीजिएगा, कंपनी जो छोटी रहती है वो वेबसाइट या चाहे नेट पर शो नहीं करता है। कंपनी बड़े रहेगी तो शो करेगी। आप चेक कर सकते हैं, अपने दोस्त यार हित में से किसी से पूछ सकते हैं। यदि आप जाना चाहते हैं कतर कंट्री में तो मैं दोस्तों आशा और उम्मीद करता हूं कि आप जो भी काम सीखे हैं केवल उसी में जाइएगा। ऐसा कि नहीं सीखे इलेक्ट्रिशियन में चल जाए मेसन में, सीखे हैं प्लम्बर का चल जाए पाइप फिटर में। तो दोस्तों जो काम जो सीखा है उसी काम में इंटरव्यू दीजिए, जिसमें इंटरव्यू देने के बाद आपका सिलेक्शन होगा। सिलेक्शन में हो जाने के बाद आप अपने कंट्री से पुनः दूसरे कंट्री में जाकर पैसा कमा सकते हैं। तो दोस्तों दीजिए इजाजत, फिर लेकर आएंगे कुछ अन्य बातें आपके साथ।